बस बस बस। हाँ, ये नोज चटकी थी आपकी जी। बस बस। हंसते ही ना वो तो लेते रहते हैं ना। ट्रीटमेंट लिया है तो आपको फर्स्ट ट्रीटमेंट में कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा, मेरे सारे दर्द खत्म हो गए। हाँ, सारे आपके सारी दर्द खत्म हो परेशानियां गए। ठीक हो तो गई। खुश हैं आप? जी। अच्छा, खुश। बड़ी माँ हैं तो उन्हें क्या आप मैसेज देंगी? मैं उन्हें यही मैसेज दूंगी कि यहीं पर ट्रीटमेंट लें, ये सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है। अब तक मुझे यहीं से बहुत ज़्यादा आराम मिला है। आपने दिल्ली भी दिखा दिया आपने, वहाँ मतलब से कहीं से मुझे कुछ आराम नहीं हुआ। कहीं से कोई आराम नहीं हुआ। और ये इन्हें दिखाओ, ये बहुत परेशान रहते मेरा थे। वजन और बढ़ गया वो दवाइयाँ वजन भी खा आपका खा वजन भी चला जाएगा। तो आप खुश हैं? खुश है और आप खुश रहें। ये खिंचाव आ रहा है, ये आ रहा है। और ये देखिए, ये आपकी ऊपर तक कमर हिल रही है, ठीक है, इसको कम है, ठीक है, इसमें वैसे है भी नहीं। देखिए इसमें कमर नहीं हिल रही है, आपकी लेग हिल रहा है खाली, ठीक है, ये आप देख पा रही हैं। अच्छा, इसमें हाँ, अब तो मैंने दिखा दिया, हल्का सा रहता है। हाँ, अभी ये चीज़ दिखाता हूँ आपको, ठीक है। आवाज आई थी कुछ? बॉडी वॉश हुई अभी तो माशाल्लाह से। अब बहुत अच्छी बहुत अच्छी बहुत अच्छी बहुत अच्छी। देखो ना, ये थोड़ा सा तकलीफ आ रही है जी। ये, है ना? बस बस। हंसते ही ना वो तो लेते रहते हैं ना। बेदस मेरी शुभ नीचे रखो मेरे पास फिर। हाँ, बस बस बस। हाँ, ये नोज चटकी थी आपकी? जी। ठीक। मेरे कान दुख रहे मेरे। नहीं, ये नीचे उठा अपना, उठाओ अपना, उठाओ। बस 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 बस।